Hello students, welcome to KMPS Educates. So today we are going to study an amazing poem that is Beauty. The poet of this poem is E. A. Shure. So what is beauty? Try to describe what beauty is or list some of the things or persons you think are beautiful. Now let us read a poem on beauty. According to you, what is beauty? List down some things जो आपको लगता है कि हाँ ये beauty है. So beauty is seen in the sunlight, the trees, the birds, corn growing and people working or dancing for their harvest. Beauty is heard in the night, wind shining, rain falling or a singer chanting anything in the earnest. Beauty is in yourself, good deeds, happy thoughts that repeat themselves in your dreams, in your work and even in your rest. So according to the poet, there is beauty in everything. Whatever you see, whatever you feel, everything has beauty. So the poet is trying to say in this poem that beauty is in everything. All the small things we do or the environment around us. So इस poem में, beauty poem में, poet ये कहना चाहते हैं कि हर चीज में beauty होती है. जो भी हम अपने आसपास देखते हैं, छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी चीज, सारी चीज अपने आप में beautiful होती है. Everything has its own importance. All things are beautiful in their own unique way. हर चीज की अपनी अलग अलग इम्पोर्टेंस है और सारी चीजें बहुत ब्यूटीफुल है अपने ओन वे में, अपने तरीके से हर कोई ब्यूटीफुल है. सनलाइट हैज इट्स ओन ब्यूटी, सनलाइट की अपनी अलग ब्यूटी है. ब्यूटी कैन बी सीन इन द ग्रोइंग कॉर्न्स, पीपल हु आर वर्किंग एंड डांसिंग फॉर गेटिंग गुड हार्वेस्ट. ब्यूटी हम वहां देख सकते हैं जब फसल उगती है, कॉर्न्स उगते हैं, पीपल जो काम कर रहे हैं और जब उनकी मतलब बहुत अच्छी फसल होती है, जब वो डांस करते हैं उस फसल के लिए, तो दैट इज आल्सो ब्यूटी. ब्यूटी इज नॉट ओनली सीन बट कैन आल्सो बी हर्ड और फेल्ट. ब्यूटी को हम जरूरी नहीं है कि हम ब्यूटी को सिर्फ देख सकते हैं, ब्यूटी को हम फील कर सकते हैं, ब्यूटी को हम सुन सकते हैं. फॉर इंस्टेंस, व्हेन नाइट फॉल्स विंड ब्लोज स्लोली द साउंड ऑफ रेनफॉल और व्हेन अ सिंगर सिंग्स. जैसे कि जब रात होने लग जाती है तो जो हवा चलती है वो बहुत स्लोली चलती है, बहुत अच्छे से. द साउंड ऑफ रेनफॉल, बहुत लोगों को रेन की साउंड सुनना पसंद होता है, तो उसमें भी एक ब्यूटी है. और जब कोई सिंगर गाना गाता है तो उसकी सिंगिंग की ब्यूटी अलग है. दे ऑल गिव प्लेजर टू द माइंड एंड मेक इट फील हैप्पी. ये सारी चीजें हमारे माइंड को काफी प्लेजर, बहुत पीस प्रोवाइड करती है और हमें अच्छा फील कराती है, हैप्पी फील कराती है. Beauty is not just outside, it's within. Beauty is the self. Beauty बाहर ही नहीं होती है, मतलब outside ही नहीं होती, it's within us also. हमारे अंदर, हमारे self, हमारे conscious, हमारे soul में beauty होनी चाहिए. Our good deeds, happy thoughts, please everyone, are all beautiful. हमारे जो अच्छे काम होते हैं, अच्छा सोचते हैं, हम positive सोचते हैं, happy thoughts होते हैं, तो हमें जब हम positively सोचते हैं तो हमें सारी चीजें beautiful लगती हैं. Our dreams are also beautiful as they give us reason to advance and work with zeal. हमारे dreams also beautiful होते हैं, like हमें जो future में हमें कुछ करना है, हमारे जो ambitions होते हैं, हमें क्या करना है, तो वो भी बहुत beautiful होते हैं क्योंकि वो हमें एक reason देते हैं, हाँ कि अगर आपको future में कुछ बनना है तो उसके लिए आपको अभी से काम करना पड़ेगा. Beauty is in your own style, the way you take rest and sleep. ब्यूटी हमारे स्टाइल में होती है, हमारे वर्क के स्टाइल में होती है, हम कैसे रेस्ट करते हैं, कैसे स्लीप करते हैं, एंड मतलब सारी चीजों में ब्यूटी होती है. ब्यूटी इज एवरीवेयर, इट इज एन एटीट्यूड, द वे वी लुक एट थिंग्स. ब्यूटी हमारे एटीट्यूड में होती है, कैसे हम चीजों को देखते हैं, कैसे हम चीजों को मतलब उनके साथ काम करते हैं, तो हर चीज में ब्यूटी होती है. एक्चुअली एवरीथिंग इज ब्यूटीफुल इन इट्स ओन यूनिक मैनर, द नीड इज टू फील इट. इन शॉर्ट, हर चीज अपने आप में बहुत ब्यूटीफुल है, अपने यूनिक तरीके से ब्यूटीफुल है. बस हम लोगों को ये कि हमें उस ब्यूटी को फील करना आना चाहिए. सो इन द होल पोएम द पोएट ट्राइज अस टू से, द पोएट इज ट्राइंग टू से दैट
देयर इज ब्यूटी इन एवरीथिंग एवरीथिंग अराउंड अस और एवरी पर्सन अराउंड अस एवरी एनिमल एवरी ट्री और वट एवर यू कैन सी देयर इज ब्यूटी इन एवरीथिंग एवरीथिंग ऑन दिस एवरीथिंग ऑन दिस अर्थ सो थैंक यू सो मच Hope you like this poem and do attempt the quiz. Thank you.